अस्थमा एक क्रॉनिक सांस की बीमारी है जिसमें व्यक्ति को सांस लेने में कठिनाई होती है। यह तब होता है जब श्वसन नलिकाएं संकुचित हो जाती हैं और उनमें सूजन आ जाती है, जिससे सीने में जकड़न, घरघराहट, खांसी और सांस फूलना जैसी समस्याएं होती हैं, खासकर रात में या सुबह जल्दी। यह बीमारी बच्चों, युवाओं और बुजुर्गों सभी को प्रभावित कर सकती है। धूल, धुआं, ठंडी हवा, परागकण या तनाव इसके सामान्य ट्रिगर होते हैं। आयुर्वेद में वासा, यष्टिमधु, अदरक और शहद जैसे प्राकृतिक तत्वों का उपयोग अस्थमा में राहत देने में सहायक माना गया है। संतुलित आहार, प्रदूषण से बचाव और नियमित प्राणायाम फेफड़ों को मजबूत बनाने में मदद करते हैं। यदि सांस लेने में बार बार तकलीफ हो तो डॉक्टर से परामर्श जरूर लें। स्वस्थ सांसें ही जीवन की असली पूंजी हैं।